दिल्ली में एक धार्मिक कार्यक्रम के दौरान भारी भीड़ के कारण अचानक भगदड़ मच गई। इस हादसे में कई लोगों की मौत हो गई और दर्जनों घायल हो गए। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार कार्यक्रम स्थल पर भीड़ का दबाव बहुत ज्यादा था और निकासी के लिए पर्याप्त रास्ते नहीं थे। अचानक किसी अफवाह या घबराहट के कारण लोग एक दूसरे को धक्का देने लगे, जिससे स्थिति बेकाबू हो गई। प्रशासनिक चूक और भीड़ नियंत्रण के असफल प्रयासों के कारण बचाव कार्य में देरी हुई। पुलिस और राहत दलों ने घायलों को अस्पताल पहुंचाया, जबकि सरकार ने घटना की जांच के आदेश दिए और मृतकों के परिवारों को मुआवजे की घोषणा की। यह हादसा दर्शाता है कि बड़े आयोजनों में सुरक्षा और भीड़ प्रबंधन को लेकर सतर्कता बरतने की सख्त